इश्क की बात करेंगे लेकिन उससे पहले जो एक मुकम्मल इश्क दुनिया में है वो है राधे कृष्ण का। तो मैं उनके लिए 4 लाइनें बोलूँगी कि जो छल करते हैं ना हमसे, जो छल करते हैं ना हमसे, उन्हें याद दिला दूँ हम उस छलिया के पुजारी हैं, हम उस छलिया के पुजारी हैं। ज़ख्म देखकर शायद तुम भूल गए, ज़ख्म देखकर शायद तुम भूल गए, हमारे हर ज़ख्म का हिसाब किताब रखने वाली, अपनी ठकुराइन बरसाने वाली है। अच्छा, जिस तरीके का इश्क मैं तब से सुन रही हूँ, टूटे हुए दिल, बिखरे हुए दिल, ऐसा इश्क मेरे साथ हो नहीं पाया क्योंकि मैंने जिससे इश्क किया उससे मेरी शादी हो गई। नहीं, मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन अभी जब मैं इतना कुछ इश्क के टूटे हुए चीज़ों के बारे में सुनती हूँ ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर मुझे यहाँ पर पोइट्री ही करनी थी तो दिल मेरा भी टूटना चाहिए था, शायद तब मैं उस लेवल पे आती। हाँ जी, तो वो देख के मुझे अभी महसूस होने लगा कुछ टाइम से। ठीक है, मैं ज़्यादा इश्क पे लिखती नहीं हूँ, ये सबको पता है, लेकिन फिर भी मैं 2 लाइन आपको सुनाऊंगी। ये हमारी तरह का इश्क है जिनका मुकम्मल हो जाता है। इश्क के अंदाज का जिक्र क्या करें, इश्क के अंदाज का जिक्र क्या करें, करवट तुम बदलते हो, नींद हमारी आंखों को अलविदा कहती है। इश्क वही है जो आंखों से बयां हो, इश्क वही है जो आंखों से बयां हो, जुबान से तो सिर्फ कयास लगाए जाते हैं। अब इससे ज़्यादा इश्क मैं लिख नहीं सकती थी क्योंकि मेरा दिल टूटा नहीं है। तो ये जो 4 लाइनें हैं वो मैं उन लोगों को बोलना चाहती हूँ। इसे आप मेरा ये भी समझ सकते हैं कि उद्गार टाइप का कि निकल रहा है कि तुम इश्क लिखो हम प्रेम लिखेंगे, तुम इश्क लिखो हम प्रेम लिखेंगे, हम मोहब्बत नहीं सिर्फ प्रेम लिखेंगे। इश्क में लैला मजनू शिरीन फरहाद सलीम अनारकली के किस्से दफन है बहुत, इश्क में लैला मजनू शिरीन फरहाद सलीम अनारकली के किस्से दफन है बहुत, हम सियाराम राधा मोहन सरीखा जीवंत प्रेम लिखेंगे, तुम इश्क लिखो हम प्रेम लिखेंगे। अच्छा, अब इससे ज़्यादा इश्क मैं पढ़ भी नहीं सकती, तो जो मैं सुनाने आई हूँ मैं वो सुनाऊंगी। और यहाँ पर मुझे लगता है कि जो फीमेल्स हैं इसे शायद महसूस कर पाएँ, और अगर जेंट्स भी महसूस करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि और हाँ, और जो आनंद ज़्यादा महसूस करेगा, अभी बाल कटवा लिए ना उसने, इसलिए लोग कहते हैं खुले बालों में खूबसूरत लगती हो तुम, लोग कहते हैं खुले बालों में खूबसूरत लगती हो तुम, लेकिन अक्सर जूड़े में नज़र आती हो, लेकिन अक्सर जूड़े में नज़र आती हो। मैं मुस्कुरा देती हूँ, फिर एक लट बेफिक्री की जो निकली है उसे भी कानों के पीछे दबा लेती हूँ, क्योंकि मेरे खुले बालों में बेपरवाही और जूड़े में सिमटी कई जिम्मेदारियां रहती हैं। हाँ यही तो होता है ना, हाँ यही तो होता है ना, भोर की पहली किरण के साथ ही बंधते हुए जूड़े में हौले हाथों से सिमटता है औरत होने का गुरूर, औरत होने का गुरूर, एक पत्नी से माँ तक के सफ़र का अनकहा सरूर, एक पत्नी से माँ तक के सफ़र का अनकहा सुरूर, अनगिनत रिश्तों, आकांक्षाओं, महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने से के जुनून से लेकर अपने सपनों, ख्वाहिशों को पूरा करने की जद्दोजहद में खोता हुआ खुद का थोड़ा सा सुकून, खोता हुआ खुद का थोड़ा सा सुकून, कितने एहसासों, ख्वाहिशों, सपनों को गूंधा है मैंने, कितने एहसासों, ख्वाहिशों, सपनों को गूंधा है मैंने, जूड़े की उन घूमी हुई लटों में,
जूड़े की उन घूमी हुई लटों में जीवन के हर रूप को ऐसे ही तो कसा है मैंने, जूड़े की उन घूमी हुई लटों में। कभी मर्यादित कभी स्वच्छंदता की हदों में, कभी मर्यादित कभी स्वच्छंदता की हदों में, कभी यकायक बिखर जाता है जूड़े की पिनों की गिरफ्त से, जैसे आज़ाद हो रही हो कोई ख्वाहिश चुभन भरी कोफ्त से। चुभन भरी कोफ्त से बेख्याली के दौर से झांकते हैं तब, बेख्याली के दौर से झांकते हैं तब, अध खुली लटों के सपने उंगलियों से सहलाती हूँ जब कभी, आज भी लगते हैं कुछ कुछ अपने, आज भी लगते हैं कुछ कुछ अपने। मेरी बेबाकी, अल्हड़पन, जोश, ख्वाहिशें, सपने, मन के अंतर्द्वंद, जज्बातों की लटों के अलबेटे, अलबेटे मतलब जब आप उसको गूंथते हो, अलबेटे में समेटती हूँ इस जूड़े में यौवन की बेबाकी से लेकर जिम्मेदारियों में बंधने की अनेक अनकही किस्से कहानियों की दास्तान को अपने अंदर ही समेट लेती हूँ। लोग कहते हैं खुले बालों में खूबसूरत लगती हो तुम, लोग कहते हैं खुले बालों में खूबसूरत लगती हो। थैंक यू सो मच।